करदा वा ना देन टाइम करदा मैं लो भाई जा ए भी ना चार 128 ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਤਲਾ ਟੋਪਾ ਵੀ ਹੈ ਟੋਪਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤੇ नहीं करना बेसी दिन दे जे अगर लग गया जे अगर मिल गया तो चार दिया वो तेरे इस खाते में होगा एक भाई तौर पे होगा बाकी इंशाल्लाह ये पसंद है ना ਛੱਡ ਦੇ यार ਚੱਲ ਛੱਡ ਹੁਣ ਗੱਲ ਛੱਡ ਦੇਣੀ ਮੈਂ ਛੱਡ ਦੇ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਨਾ ਲੈਂਡ ਟਾਈਮ ਵੈਸ ਕਰ ਦਿਆ ਨਾ ਦੇਣ ਟਾਈਮ ਨਾ ਤੇ ਲੈਂਡ ਟਾਈਮ ਵੈਸ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਨਾ ਦੇਣ ਟਾਈਮ ਵੈਸ ਕਰਦਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ ਇਤਨਾ ਵੀ ਕਰ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਕਰ इतना बेकार है कोई मसला हो गया ਅਸੀਂ फिर भी आए ये सारे कोई मसला है वो नंबर उसने 0304 89 648 और ऐसे कि मैच में नहीं कभी कुछ हुई थी ना सी मैच में नहीं है वो क्या देने ऐसे होता है ये ना वाले आ गए हाँ जी बात पर कितनी देर हो 2 महीने नहीं है 2 महीने में ये वो काम रिकॉर्ड देख रहे हैं रिकॉर्ड में लिखा दिया जैसे ऐसा जो है तो मैं दसा जी के बहुत प्यारे है जो पसंद है वो लेना कर दे 2 महीने इन कनेक्शन चलाए 2 महीने और नहीं ठीक है इन्हें 2 महीने चले समथिंग के लिए नहीं सिम कट्टी हुई पैंती है पूरी 0506 4670 328 हेलो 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 रोना जरूर है रोना जरूर है यार मैं तसल्ली कर लेना क्या है आपको अपनी दुकान पे रह गया एक तो दुकान पे आ रहा वाला इधर जाके यही लेना और नहीं है अभी पे मेरा अब ये ना चलने वाला दो बंदी सिम से बढ़िया एडी लंबी मूवी बना ली अच्छा यार कट करके बनाई है बेटे को दे केड़ी अच्छा अच्छी हां ये थोड़ा सा